अस्सलाम वालेकुम। तो देखिए आज हम बना रहे हैं काढ़ा। सर्दी खांसी ज़ुकाम के लिए बहुत ही रामबाण इलाज है गाइस। एक बार बना के देखिए, बच्चे बूढ़े हर कोई इसको पी सकते हैं। बहुत टेस्टी है। देखिए मैंने गुड़ और पानी को बॉयल होने रख दिया है। अब यहाँ मैं सारे इंग्रेडिएंट्स को कूट लूँगी। यहाँ पे देखिए मैंने क्या क्या लिया है। लौंग, इलायची, काली मिर्च, दालचीनी, नमक, अजवाइन और अदरक। अदरक गाइस अगर आपको खांसी है तो थोड़ी ज़्यादा लीजिए। तो यहाँ मैंने अदरक भी लिया है। मेरी आवाज़ से भी आपको लग रहा होगा मेरी तबीयत ठीक नहीं। मैंने यही यूज़ किया है, मुझे इससे बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है। तो देखिए मैंने सब डाल के इसको 10 मिनट इतना बॉईल कर लेंगे। देखिए बॉईल हो गया, पानी भी थोड़ा कम हो गया। अब इसको छान कर अब बच्चे बूढ़े किसी को भी इसको पिला सकते हैं। 6 महीने से ऊपर के बच्चों को भी इसको पिला सकते हैं गाइस। ये गुड़ की वजह से स्वीट है तो आप अच्छे से बच्चों को दे सकते हैं। अल्लाह हाफ़िज़। लाइक सब्सक्राइब।